ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ ਦੋਸਤੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਫੇਸਬੁੱਕ 'ਤੇ ਅਤੇ ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ ਪੇਜ ਆ ਚੰਗੀ ਜਾਣਕਾਰੀ, ਉਹਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰ ਦਿਉ। ਜਿਹੜੇ ਸੱਜਣ ਮਿੱਤਰ ਵੀਰ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ ਬੈਸਕੁਟ ਜਿਹੜੇ ਭੱਠ ਦੇ ਕਿੱਦਾਂ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਲਾਈਵ ਬੈਸਕੁਟ ਕਿਵੇਂ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਕੀ ਪੈਂਦਾ ਬੈਸਕੁਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਈਟਮਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਭੱਠ 'ਤੇ ਬਣਦੀਆਂ। ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਸੱਜਣ ਮਿੱਤਰ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਜਾਣਦੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਕਿੱਦਾਂ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਜੇ ਵੀਡੀਓ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਦੱਸਣਾ ਵੀ ਵੀਡੀਓ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਆ, ਅਤੇ ਦੱਸਦਾ ਵੀ ਇਹ ਹਿੰਦੀ ਵਿੱਚ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੀਡੀਓ। ਅਤੇ ਮਿਲਦੇ ਆ ਅੱਜ ਬੈਸਕੁਟ ਵਾਲੇ ਸੱਜਣਾਂ ਨਾਲ। ਬੈਸਕੁਟ ਨਿਕਾਲ ਤੇ ਆ, ਤੇ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਬਾਈ ਤੋਂ। ਹੋਰ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋ ਭਈਆ? ਹਾਂਜੀ ਬੜੀਆ ਹੈ, ਬੜੀਆ ਹੈ। ਕਿਤਨਾ ਸਮੇਂ ਹੋ ਗਿਆ ਆਪਕੋ ਬਿਸਕੁਟ ਨਿਕਾਲਤੇ ਹੋਏ? 15 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ। ਕੌਣ ਕੌਣ ਸੇ ਬਿਸਕੁਟ ਨਿਕਾਲਤੇ ਔਰ ਕਿਆ ਕਿਆ ਚੀਜ਼ ਨਿਕਾਲਤੇ ਹੈ? ਸਭ ਬਿਸਕੁਟ ਸਾਰੇ ਬਣਾਤੇ ਹੈ। ਦੇਸੀ ਘੀ ਕੇ ਵੀ ਬਣਾਤੇ ਹੈ? ਦੇਸੀ ਘੀ ਹੋ, ਡਾਲਡਾ ਹੋ, ਰਿਫਾਈਨਡ ਹੋ। ਰਿਫਾਈਨਡ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ। ਕਿਤਨੇ ਸਮੇਂ, 1 ਕਿਲੋ ਮੇ 1 ਕਿਲੋ ਬਣਾਣੇ ਕੇ ਲਈ ਕਿਤਨਾ ਸਮਾਂ ਲੱਗ ਜਾਤਾ ਹੈ? ਘੰਟਾ, 1 ਘੰਟਾ ਲੱਗ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ। ਆਪਕੀ ਸਫਾਈ ਬਹੁਤ, ਜਹਾਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਸਫਾਈ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਤੇ ਹੈਂ, ਇਸਕਾ ਕਿਆ ਕਾਰਨ ਹੈ? ਇਸਕਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖੇਂਗੇ ਫਿਰ ਹੀ ਸਫਾਈ ਆਏਗੀ। ਅੱਛਾ, ਸਾਈਜ਼ ਜੋ ਮਾਲਕ ਬੋਲੇ ਵੋ ਸਾਈਜ਼ ਆਪ ਨਿਕਾਲ ਦੇਤੇ ਹੈ? ਹਾਂ ਹਾਂ, ਵਹੀ ਨਿਕਾਲੇ। ਬੜਾ ਨਿਕਾਲਣਾ ਹੈ, ਛੋਟਾ ਨਿਕਾਲਣਾ? ਛੋਟਾ ਨਿਕਾਲਣਾ, ਮੋਟਾ ਜਾਂ ਪਤਲਾ, ਕੈਸੇ ਕਾ ਕਰਨਾ? ਅੱਛਾ, ਸਭਸੇ ਵਧੀਆ ਜੋ ਬੜੇ ਵਾਲਾ ਸਾਈਜ਼ ਹੋਤਾ ਹੈ ਵੋ ਕੌਨ ਸਾ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਛੋਟਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਜਾਂ ਲੰਮਾ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਵੋ ਬਤਾਓ। ਨਾਰਮਲ ਮੈਂ ਛੋਟਾ ਹੋ, ਵਹੀ ਸਾਈਜ਼। ਅੱਛਾ, ਨਾਰਮਲ ਮੈਂ ਛੋਟਾ ਹੋ, ਪਤਲਾ ਬਿਸਕੁਟ। ਜੇ ਬਿਸਕੁਟ ਸਭਸੇ ਟੇਸਟ ਲੈਣਾ ਹੋ, ਕਿਆ ਕਿਆ ਚੀਜ਼ ਪਾਣੇ ਚਾਹੀਏ ਉਸਮੇ? ਦੇਸੀ ਘੀ ਹੋ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਸਮੇ ਕੁਛ ਪਾਣੀ ਕੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕੁਛ ਪਾਣੀ, ਜੈਸੇ ਵੋ ਕਹਤੇ ਹੈ ਅਜਵਾਇਣ ਪਾ ਲੈਣਾ, ਵੋ ਪਾ ਲੈਣਾ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਨਮਕੀਨ ਖਾਣੇ ਵਾਲੇ ਕੇ ਲਈ ਅਜਵਾਇਣ ਪਾ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ। ਔਰ ਜੋ ਔਰ ਕਿਆ ਕਿਆ ਬਣਾਤੇ ਹੈ ਆਪ? ਡਾਲਡਾ ਮੈਂ ਕਸਟਰਡ ਪਵਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਕਸਟਰਡ ਪਵਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਔਰ ਨਾਰੀਅਲ ਬੂਰਾ ਖੋਪਾ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਨਾਰੀਅਲ ਬੂਰਾ ਵੀ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਔਰ ਬਦਾਮ ਕਿਸਮਿਸ ਜੋ ਹੈ ਪੀਸ ਕੇ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਪੀਸ ਕੇ। ਅੱਛਾ, ਪੀਸ ਕੇ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਔਰ ਆਪ ਕਿਆ ਕਿਆ ਬਣਾਤੇ ਹੈ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੇਕਰੀ ਦਾ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਬਣਾਤਾ ਹਾਂ। ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਬਣਾਤੇ ਹੋ? ਕੇਕ, ਪੇਸਟੀ, ਪੈਟੀਸ, ਕ੍ਰੀਮ ਰੋਲ, ਪੀਜ਼ਾ, ਸੈਂਡਵਿਚ, ਕੁਲਚਾ, ਸਾਰਾ ਬਣਾਤੇ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਕਾ ਕੈਸੇ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਆਪਕੋ? ਬਹੁਤ ਬੜੀਆ ਲੱਗਤਾ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਬੜੀਆ ਲੱਗਤਾ ਹੈ? ਬੜੀਆ ਲਗਾ, ਤਭੀ ਤੋ 15 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ, ਜੈਸੇ ਹਮਾਰੇ ਲੋਕ ਕੈਨੇਡਾ ਜਾਤੇ ਹੈ ਵੈਸੇ ਤੁਮੇ ਪੰਜਾਬ ਆਤੇ ਹੈ? ਹਾਂ। ਉਹ ਫੈਮਿਲੀ ਵੀ ਵਹਾਂ ਪਰ ਹੈ ਤੇ ਵਹਾਂ ਪਰ ਛੋੜ ਕੇ ਆਏ? ਕੌਨ ਸੇ ਗਾਉਂ ਹੈ? ਯੂਪੀ ਮੇ ਆਪ? ਹਾਂਜੀ, ਯੂਪੀ ਮੇ। ਕੌਨ ਸਾ ਗਾਉਂ ਹੈ ਆਪਕਾ? ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਲਰਾਮਪੁਰ ਹੈ। ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਲਰਾਮਪੁਰ ਹੈ। ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਬਾਈ ਸੇ ਵੀ ਬਾਤ ਕਰੇਂਗੇ। ਕਿਆ ਹਾਲ ਹੈ ਭਈਆ? ਬੜੀਆ ਹੈ ਭਾਈ। ਕਿਆ ਨਾਮ ਹੈ ਆਪਕਾ? ਓਮ ਪ੍ਰਕਾਸ਼। ਓਮ ਪ੍ਰਕਾਸ਼, ਹਾਂਜੀ। ਉਹ ਕਿਤਨਾ ਸਮੇਂ ਹੋ ਗਿਆ ਪੰਜਾਬ ਮੇ ਆਏ ਹੋਏ? 10 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ। 10 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ। ਆਪਕੀ ਡਿਊਟੀ ਜਹਾਂ ਪਰ ਪੱਠ ਪਰੀ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਬਟ ਕਿਆ ਕਰਤੇ ਆਪ? ਬਿਸਕੁਟ ਪਕਾਤੇ ਹੈ, ਪੇਟੀਜ ਪਕਾਤੇ ਹੈ, ਕੁਲਚਾ, ਬਰਗਰ। ਵੋ ਖੋਲਨਾ? ਲੋ ਜੀ ਸਰ ਜੀ, ਯੇ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ। ਇਸਕੀ ਸਫਾਈ ਵਗੈਰਾ ਡੇਲੀ ਕਰਤੇ ਹੈ? ਡੇਲੀ ਕਰਤੇ ਹੈ ਭਾਈ। ਡੇਲੀ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਕਿਤਨੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਪੱਕ ਜਾਤਾ ਹੈ ਜੋ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੈ? ਬਿਸਕੁਟ ਮੇ ਕਿਤਨਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗਤਾ ਹੈ, ਪੈਟੀ ਮੇ ਕਿਤਨਾ, ਵੋ ਬਤਾਓ। ਬਿਸਕੁਟ ਮੇ 15 ਮਿੰਟ ਲੱਗਤਾ ਹੈ, ਪੈਟੀ ਮੇ ਆਧਾ ਘੰਟਾ ਲੱਗਤਾ ਹੈ। ਆਧਾ, ਪੈਟੀ ਮੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗਤਾ ਹੈ। ਪੈਟੀ ਮੇ ਸੁਕਵਾ ਕੇ ਪਕਾਣਾ ਪੜਤਾ ਹੈ ਪੈਟੀ ਸੇ। ਤੇ ਜੋ ਡਬਲ ਰੋਟੀ ਹੈ, ਜੋ ਡਬਲ ਰੋਟੀ ਹੈ ਵੋ ਉਸਮੇ ਕਿਤਨਾ ਸਮਾਂ ਲੱਗ ਜਾਤਾ ਹੈ? ਇਸਮੇ ਵੀ 15-20 ਮਿੰਟ ਲੱਗਤੇ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਆਪਕੇ ਜੋ ਲੋਗ ਹੈ, ਆਪਕੇ ਵਹਾਂ ਆਪਕਾ ਜੋ ਕੋਈ ਵੀ ਪੈਟੀ ਹੈ ਆਪਣਾ ਡਬਲ ਰੋਟੀ ਹੈ, ਇਤਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੈਸੇ ਵਿਕਤਾ ਹੈ ਤੇ ਆਪ ਕਿਆ ਕਾਰਨ ਹੈ ਇਸਕਾ? ਭਾਈ ਬੜੀਆ ਬਣਾਤੇ ਹੈ। ਬੜੀਆ ਬਣਾਤੇ ਔਰ ਮੈਂ ਦੇਖਾ ਫ੍ਰਿਸ਼ ਵੀ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਫ੍ਰਿਸ਼ ਵੀ ਹੋਤਾ ਹੈ ਯਹਾਂ। ਆਪ ਡੇਲੀ ਡੇਲੀ ਬਣਾਤੇ ਹੈ? ਡੇਲੀ ਬਣਾਤੇ ਹੈ ਭਾਈ। ਡੇਲੀ ਬਣਾਤੇ ਹੈ। ਡੇਲੀ ਮੇ ਕਿਤਨਾ ਆਪਕਾ ਲੱਗ ਜਾਤਾ ਹੈ ਵੋ ਜੋ ਪੀਜ਼ਾ ਜੋ ਪੈਟੀ ਵਗੈਰਾ? ਪੈਟੀ 1000 ਉਹ 500-700 ਪੈਟੀ ਲੱਗ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਲੱਗ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਇਹ ਜੈਸੇ ਇਸਕੇ ਵਹਾਂ ਪਰ ਕੋਲੇ ਪੜਤੇ ਔਰ ਜਾਂ ਲੱਕੜੀ ਪੜਤੀ ਹੈ? ਨਹੀਂ, ਲੱਕੜ ਪਰ। ਲੱਕੜ ਪਕਤੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਸ ਜੈਸੇ ਅੱਜ ਕੱਲ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਬਰਗਰ ਪੀਜ਼ਾ ਉਸਕੇ ਲਈ ਤਾਂ ਉਸਕੋ ਛੋੜ ਕਰ ਜੀ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਵਧੀਆ ਹੈ ਬਹੁਤ। ਇਸਕੇ ਮੇ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਵਗੈਰਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ? ਹੈ ਨਾ, ਦੇਸੀ ਕੰਮ ਹੈ। ਦੇਸੀ ਕੰਮ ਹੈ। ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਮੇ ਖੁਸ਼ ਹੈ ਆਪਕਾ ਮਨ? ਬਹੁਤ ਬੜੀਆ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਮੇ। ਦੋਸਤੋ ਆ ਪਾਠਾ ਜਿਹੜੇ ਵੀਰ ਬਾਹਰ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਚ ਵੇਖੀ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਕੈਨੇਡਾ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਵੀਰ, ਆ ਪਾਠਾ ਇਦਾਂ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦਾ
ऊपर अच्छा धुआं निकलता, चिमनी बनी है ऊपर ये साइड वाली में लकड़ जली जंदा इधर। अच्छा साइड इधर लकड़ जली जंदी रहंदी है। ए पूरा सख्त मेहनत वाला काम है। आपको गर्मी सियाल तो कोई नहीं, गर्मी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आई? गर्मी में तो भाई गर्मी लगती है, लगती है। नहीं मन के चल जो जे अपना जो हैगा अपना सरगे का बनाया हुआ थोड़ा, ये भी गर्म हो जाता है? गर्म हो जाता है। फिर कपड़े ना फटदे हैं? हां कपड़े ना। अच्छा फिर तो औखा भी मुश्किल, गर्मी तो मुश्किल वाला काम होता है। हां जी हां जी, मेहनत जरूरी है। बहुत बहुत धन्यवाद ओम प्रकाश जी। देखो दोस्तों कोई भी तुझे चीज लेनी है, फ्रूट केक वगैरह बर्गर, क्या हाल है? ठीक है बढ़िया। क्या नाम है आपका? स्वामी दयाल नाम है। स्वामी दयाल नाम। आपकी ड्यूटी जहाँ पर है? हाँ जी, हाँ जी। डेली जहाँ पर ही होती है थे, चेंज हो जाती है? नहीं यहाँ पर होती है। यहीं पर होती है और वहाँ पर आप सब पैटी वगैरह सब बेचते हैं? हाँ जी। आपका सभी जो माल है सभी फ्रेश है? फ्रेश एकदम पूरा पूरा फ्रेश है। बिस्कुट भी बहुत वधिया इन्हां दे, आ देख सकदे हो तुसीं पैटी वगैरह ते बर्थडे पार्टी का भी वो है होता है जो बर्थडे पार्टी का सामान चाहिए? हाँ हाँ सारा कुछ मिल जाता है, केक वो पूरा मिलता है। खुले तो नहीं, खुले नहीं, खुले बाद मिलेगा। खुले जो केक है वो बिस्कुट कितने प्रकार के आपको बिस्कुट मिल जाते हैं? सभी प्रकार के बिस्कुट है यहाँ पे, सभी प्रकार के। और कितने रेट जो बिस्कुट का मैं कितने में शुरू हो जाता है? 140 से स्टार्टिंग है जी। 140 है, कहाँ लास्ट कहाँ पर है? लास्ट है 200 रुपए। 200 रुपए ठीक है। बोली ये बनाई कुछ बना रहा है, क्या बना रहे हैं आप? फैन भाई। फैन फैन बना रहे हैं? हाँ जी। क्या नाम है आपका? मेरा छोटू। आप एक मेन कारीगर है, है? हाँ जी। जो आपको क्या क्या बनाना आता है? जो बनवा रहे हो फैन बिस्कुट केक पेस्ट्री। केक भी बनाते हैं? हाँ जी। जो सभी माल आपके जहाँ फ्रेश होता है? हाँ जी। अच्छा ये कौन सा आटा है? ये मैदा। मैदा है? हाँ जी। मैदे में क्या पैता है? और मैदा में पानी, क्यों, नमक। अच्छा हाँ जी। पानी नमक। हाँ जी। उसके बाद फिर क्यों लगूगा? अच्छा क्यों लगूगा, फिर पाठ तो पका देंगे है? हाँ जी। सभी आपके यहाँ पर जो बिल्कुल असली वाले पट पर पकता है? हाँ जी। ओरिजिनल सामान होता है? ओरिजिनल। ओके। केक भी बने होते हैं आपके? दिखा दें। केक पेस्ट्री क्रीम रोल। अच्छा केक लग गए, पेस्ट्री आगे लग गई है, जो आप ऑर्डर आए तब बना देते हैं, बाकी ऑर्डर तो होता है। ठीक है। ये पिंक वाली क्रीम है यहाँ पर, व्हाइट अच्छी होती है और पिंक वाली क्रीम रोल लग गए? अच्छा नहीं ये इसमें व्हाइट भी पैती है, तो पिंक भी पा देते हैं? वो पिंक भी पा जाता है, बाकी व्हाइट लग गया। अच्छा व्हाइट भी लग गया। हाँ जी क्रीम तो व्हाइट ही होता है, बाकी पिंक जमे कलर करना है जमे मर्जी जिसका, जो इसको जो अच्छा लगता है। हाँ जी येलो पिंक चॉकलेट। कितने केक कितने पाउंड का बना देते हैं? केक 1.5 पाउंड से लेके जमे 1.5-2 3 जमे मर्जी बनवा लो, जितने जितना मर्जी बना लो। ठीक है। टोटल फ्रेश होता है सामान? बेफिक्र भाई पूरा फ्रेश। आपका आपका सबसे ज्यादा जो बेस्ट है वो क्या चीज है आप बताएंगे? अब हर एक सामान है यार, जरा मर्जी बोलो, जो मर्जी बोलो सब बेस्ट होता है। हाँ जी। पेस्टी पैटी कुछ भी करो पूरा बेस्ट होता है। पनिया एक दिन में कितने केक बना देते हैं आप? बन जाता 20-25 केक। 20-25 केक एक दिन में? हाँ जी। तो और आपकी जो पैटी है पेस्ट्री है वो कितनी एक दिन में सेल हो जाती है? एक दिन में 1500 पीस 1200 पीस डेली का। बहुत बहुत धन्यवाद। क्या नाम है आपका? छोटू। छोटू छोटू सर जो जानकारी दी बहुत बहुत धन्यवाद। ओके सर। हाँ जी दोस्तों आ मेन बंदा इन्हों सारिया का थोड़ा जिन्होंने मिलाया इन्हों का सारे का मेन आप कह सकते लीडर कह सकते हैड कह सकते हैं ये मेन हैड आ। क्या हाल है भैया? ठीक हो? हाँ बढ़िया जी हाल चाल। क्या नाम है आपका? मेरा नाम तीर्थ राम है जी। तीर्थ राम आपको कितने साल हो गए गाँव पर आए हूँ पंजाब पर आए हुए? पंजाब में आए मेरे को ऐसे हो गया 25-26 साल हो गए। 25-26 साल। हाँ जी। और दोधे आए में कितने जे बाठ में कितना समय हो गया? दोधा में आया हूँ 2012 में। 12 में। हाँ जनवरी से ही। जनवरी से। हाँ जी अभी तो 12 और 30 चल रहा है और
15-16-13-14 साल हो गए है ना। हाँ जी हाँ जी। वो जो आपका सभी माल है वो फ्रेश होता है, उसका क्या कारण है? ये जी ना बस बराबर आदमी है और साथ के साथ बनाते रहते हैं ताजा बिस्कुट सभी। हाँ, जैसे सुबह पहले डबल रोटी बनेगी, उसके बाद में पैटीज, बाकी और कचौरी, ये सब छोटे मोटे आइटम, उसके बाद में बिस्कुट शुरू हो जाता है। बिस्कुट शुरू हो जाता है। हाँ, फिर रोटी से पहले थोड़े बहुत बिस्कुट बन गए, फिर उसके बाद में रोटी के बाद में फिर बिस्कुट हुआ, फिर पैटीज हुई, केक पेस्ट्री भी साथ। जो है 365 दिन होते हैं साल में, वहाँ पर 365 दिन ही बिस्कुट बनता है, और जो सीजन उसका जो गर्मी में बनता है, सियालों में बनता है, तो बन ही जाता है बिस्कुट। नहीं, बिस्कुट तो बनता है, पर थोड़ा सीजन का फर्क जरूर होता है। जैसे गर्मी में बढ़िया बिस्कुट सारे क्वालिटी के गर्मी में चलते हैं, अप्रैल से लेके और जुलाई अगस्त तक के बढ़िया बहुत बिस्कुट बनवाते हैं लोग। बनाते हैं आपका, मैंने कोई भी आपकी चीज है, पैटी है, बिस्कुट है, वो आप बहुत टेस्ट इसका बढ़िया होता है और अच्छी होती है। हाँ जी, हाँ। तो आपके जो सभी कारीगर है इतने अच्छे है। हाँ, हाँ, आप तो पहले बधाई के पात्र है। जो आपको आपको जो केक बनाते हैं जी, वो कितने पाउंड तक केक बना देते हैं आप? पाउंड ये जी ना, वैसे एक पाउंड कह लो या 1.5 पाउंड कह लो, यहाँ से स्टार्ट होता है, जहाँ स्टार्ट होता है, उसके बाद में इसका कोई एंड नहीं है। सही मायने में आपके जितना मर्जी बना लो। इतना टाइम हो गया आपको आए हुए, थे सबसे ज्यादा पाउंड कितना बनाया है आप? कुछ ज्यादा है? हाँ हाँ, वो तो मैं बनाया हूँ, जैसे 3-4 मंजिली का केक, 3-4 मंजिली, और पहले बनाया था अलग अलग, मतलब वो बाद में एडजस्ट किया जाता है केक, बाद में एडजस्ट किया जाता है। पैलेस पुलस में शादी ब्याह में मैं खुद लगा के आया हूँ। शादी ब्याह पर बना देते? हाँ हाँ, केक बना के वहाँ जाके स्टॉल पे लगा के फिर आया हूँ। हाँ। और बर्थडे तो पार्टी पर बनाते हैं, शादी पर भी बना देते हैं। हाँ जी हाँ जी, ठीक है। ते सभी माल दोस्तों फ्रेश आते बिस्कुट लेना लगा होंगे। ते आ तुसी हुण पैटी बना रहे हैं? ये पेस्ट्री है जी, पेस्ट्री बना रहे। हाँ, पाइनएप्पल पेस्ट्री बन रही है। पाइनएप्पल, हाँ, ये छोटी पेस्ट्री है। अच्छा, ये 10 रुपए वाली है। 10 रुपए? हाँ, वैसे जैसा बाजार है उसी हिसाब से, उसके हिसाब से। हाँ, मतलब चलता डिमांड तो सब, है, जैसी डिमांड है। हाँ, चलता तो सब कुछ है, चलता सब कुछ, सब कुछ है, छोटी आइटम बड़ी आइटम जितना बना लो, पर ये 10 वाली पेस्ट्री चल रही है। आपकी जो क्रीम है ये कितने तरह की आपके पास होती है? ये होती है 2-3 तरह की होती है जी, 2-3 तरह। हाँ, सब अलग अलग है क्वालिटी। ओके, आपका नंबर बता दो जी, किसने आपका केक ऑर्डर कराना है। दोस्तों पहले मैं बता दूं, जब आपने केक ऑर्डर कराना है तो पहले भाई को कॉल करो और उस पे पैसे डालो, क्योंकि ये मेहनती लोग है, पहले पैसे डालो फिर आपका केक बनेगा। कई बार क्या हो जाता है, लोग कॉल करके कहते थे बना दो, बना, लेकर नहीं जाते, लेके भी नहीं जाते, और यानी आधा घंटा पहले 20 मिनट पहले ऑर्डर हो जाए वो सबसे बढ़िया होता है। बढ़िया, क्योंकि आदमी आराम से बनाता है, हर एक आइटम फुल पाके बढ़िया चीज तैयार हो जाती है, क्योंकि ये परदेशी लोग है, इसमें भी कोई प्रॉब्लम ना आवे, क्योंकि जिसने ऑर्डर किया उसका लेके जाने का हक बनता है। और जो जल्दी में काम करके बनाओ, हाँ, वो चीज सफाई में नहीं रहती, सफाई में रहती। आप पहले बता दो, डेकोरेट में मतलब, हाँ, डेकोरेशन, हाँ, ठीक है। आपका नंबर बता दो जिसमें वो ऑर्डर कर जाते हैं, और आपका नाम बता दो। मेरा नाम तो तीर्थ राम है जी। ओके, नंबर, और नंबर है, मोबाइल नंबर है 88-728-25-744। जयपुर दोस्तों कॉल करके दोदे में जो भी गांव पड़ते हैं और किसमें भी आप भाई को बोल सकते हैं केक बनाने की, रे बहुत अच्छे केक बनाएंगे। ते दोस्तों किसी को भी किसी की जरूरत है तो बट में जरूर आए, और जो आपकी जरूरत की चीजें हैं वो लेके जाएं। धन्यवाद भाई जी।